हाय एवरीवन, मैं आज आपको एक सीक्रेट मेरी हर्बल टी वो आपके साथ शेयर करूंगी। जैसे आजकल विंटर्स आ रही हैं तो कफ और कोल्ड बहुत ज्यादा हो जाता है, तो मैं तो उसे बहुत यूज करती हूँ। चलो उसकी रेसिपी मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए चाहिए हमें इलायची, धनिया, काली मिर्च, लेमन ग्रास, फ्रेश भी ले सकते हैं, मैंने ये ड्राई लिया है, और ये है तेज पत्ता, दालचीनी पाउडर भी डाल सकते हैं, मैंने स्टिक कूट के डालूंगी, अभी आपको दिखाऊंगी। कड़ी पत्ता, फ्रेश पेटल्स रोज़ की, अगर आपके पास ड्राई हैं तो ड्राई भी यूज़ कर सकते हैं, और ये है जीरा और सौंफ और जिंजर। इसमें हम जिंजर को, काली मिर्च को और इलायची को कूट लेंगे। 1 कप मैंने पानी ले लिया इसमें पैन में। ये कूटे हुए इंग्रेडिएंट्स हैं जो मैंने आपको बताए थे, और ये सारे बाकी इंग्रेडिएंट्स मैंने इसमें डाले। इस पानी को आपने बॉईल करना है। पानी को आपने 2 से 3 मिनट तक बॉईल करना है। 3/4 जब रह जाएगा उसके बाद हम इसको कप में छान लेंगे। अब ये बन चुकी है, बहुत ही अच्छी फ्रेग्रेंस आ रही है, तो इसको मैं आप भी बनाइए और एंजॉय करें ये वाली ड्रिंक। स्टे हेल्दी।